सो आई गेस दिस टॉप फ्रॉम टीटेक वंस अगेन। और आज मैं अनबॉक्सिंग और एक क्विक रिव्यू करने वाला हूँ आपका क्वांटम की तरफ से, क्वांटम का सबसे चीपेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड। एंड ये मैंने ग्रेट इंडियन सेल पे मैंने ऑर्डर दिया था एंड मेरे को रिसीव हो चुका है। तो इसका जो क्वालिटी है, मैकेनिकल कीज यहाँ पर इस रेंज में दिया गया है 1499 में, ये काफ़ी अच्छा बात है। तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिए एंड यहाँ पर मैं डिटेल स्पेसिफिकेशन आपको दूंगा कि ये कीबोर्ड कैसा है, क्या ये कीबोर्ड अपने प्राइस को जस्टिफाई करता है, वो सब कुछ आपको ये वीडियो में देखने को मिलेगा। तो वीडियो को पूरा देखते रहिए एंड कीप सब्सक्राइब माय चैनल सो दैट वेस्टिंग टाइम। लेट्स गेट स्टार्टेड गाइस। तो ये है हमारा मैकेनिकल कीबोर्ड क्वांटम की तरफ से, क्वांटम का रैपिड स्ट्राइक यूएसबी कीबोर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है विथ ट्रू मैकेनिकल स्विचेस, ये लिखा हुआ है आपका। एंड पीछे में आप चेक कर लेंगे तो पीछे में लिखा हुआ है मैकेनिकल कीज विथ एलईडी आरजीबी, वो मुझको मालूम है। यूएसबी प्लग एंड प्ले, रुपीज़ का साइन भी है और सामने में एक सील लगा हुआ है। तो चलिए मैं फटाक से उसका अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। तो अनबॉक्स हो चुका है। तो पहले ही आपको मिलेगा ये आपका कीबोर्ड, देख रहे हो आप, कुछ इस तरह का पैकेजिंग के साथ ही आता है आपका। एंड यहाँ पर एक क्वांटम की तरफ से कुछ लिखा हुआ है, हैप्पी अनहैप्पी। इस प्राइस रेंज में दे रहे हो भाई, हैप्पी तो ज़रूर होंगे। तो ये रहा हमारा मेन कीबोर्ड। तो चलिए कीबोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं। ओके, सो ये रहा हमारा कीबोर्ड। तो कीबोर्ड दिखने में तो काफ़ी सही है एंड कीज़ भी काफ़ी प्रोमिनेंट है जो लिखा हुआ है आपका। और इस तरफ का साउंड आप करते हैं, मैं यहाँ पर करके दिखाता हूँ आपको। क्लिकी साउंड्स है, तो जिन लोगों को क्लिकी साउंड्स अच्छा लगता है, क्लिकी मैकेनिकल साउंड्स, तो उन लोगों के लिए अच्छा है। और क्वालिटी ठीक ठाक सा है, इस प्राइस रेंज को ऑब्वियसली जस्टिफाई करता है। कि ये आपका कैसा है आपका, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये आपका ब्लू मैकेनिकल स्विचेस है आपका। फिर भी मैं आपको एक की खोल के दिखा देता हूँ अच्छे से कि क्या कुछ है। ओके, ये तब देख लीजिए, मैंने इसको निकाल दिया है। तो ये काफ़ी अच्छा मैकेनिकल की है एंड क्लीनिंग के टाइम में भी आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आप सब कीज़ इजीली निकाल सकते हो, देन क्लीन करने के बाद क्वाइट कंफर्टेबली ऐसे लगा भी सकते हो। इट्स वेरी इजी एंड कन्वीनियंट। तो और क्या, ये तो नॉर्मल कीबोर्ड है, कोई अलग कुछ नहीं है। सभी आपका जो कैप्स लॉक का नाम लॉक, कैप्स लॉक एज वेल एज स्क्रॉल लॉक, तीनों का ही आपके लिए एक एलईडी ब्लिंकिंग दिया गया है आपका, एलईडी इंडिकेशन। और पीछे में आपको ये आपका माउंट दिया गया है टू जस्ट रेज द हाइट फॉर कंफर्टेबल टाइपिंग। तो ये सब है आपका। ये यूएसबी नॉर्मल है, कोई गोल्ड प्लेटेड यूएसबी नहीं दिया गया है और ये इस प्राइस रेंज में मैं एक्सपेक्ट भी नहीं करता। वायर की क्वालिटी ठीक ठाक है, चल जाएगा। तो चलिए अभी टेस्टिंग कर लेते हैं एंड इसका आरजीबी चेक कर लेते हैं। तो टाइप करते टाइम में भी मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, काफ़ी सही रिस्पॉन्स है। कहीं भी ऐसा नहीं होता है कि आप मतलब हल्का आपने प्रेस कर दिया कि वो इनपुट नहीं लिया है, ऐसा नहीं है। तो तीनों इंडिकेशन स्विचेस ही दिया गया है आपका, कैप्स लॉक, नम लॉक एज वेल एज स्क्रॉल लॉक का आपका। एंड इसमें काफ़ी सारे लाइटिंग का फंक्शंस है आपका एंड लाइटिंग आप चेंज कर सकते हो थ्रू दिस की। तो ये जो की है आपका यहाँ पर दिखा गया है, लाइट का एक सिंबल है, यहाँ से आप लाइटिंग का पैटर्न वगैरह सब चेंज कर सकते हो। बहुत सारे पैटर्न्स हैं, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये एक पैटर्न है, ये एक पैटर्न है, तो ये सब पैटर्न है। तो ये सब आप चेंज कर सकते हो, कोई डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर के माध्यम से आप लोग चेंज नहीं कर सकते और आप लोग एक्सपेक्ट भी मत करो इस प्राइस रेंज पे। तो यही है आपका। और ये जो आपका आरजीबी वाला लाइटिंग है, ये आपका फिक्स्ड है आपका, मतलब ये जो नीचे वाला रो है ZXCV, ये सिर्फ आपका ब्लू ही जलेगा। ओके, उसके ऊपर वाला लेयर ग्रीन, उसके ऊपर वाला येलो, उसके ऊपर वाला रेड, ये जो है ये पूरा फिक्स्ड है आपका। एक रो जो है वो एकदम सेम है, उसमें कुछ चेंजेस नहीं होगा। तो इस प्राइस रेंज में और कुछ मिल भी नहीं सकता, जो मिल रहा है काफ़ी मिल रहा है, बहुत अच्छा मिल रहा है। सो आई थिंक ये वीडियो सभी को बहुत पसंद आया है, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को फॉर द लेटेस्ट अपडेट्स। सो थैंक्स फॉर दिस वीडियो गाइस, हैव ए नाइस डे, बाय।